आइए दोस्तों, एक और औषधि काली हल्दी के बारे में जानें। ये काली हल्दी, इसका तासीर गर्म होता है, इसलिए टीबी और अस्थमा ऐसे रोगों के लिए बड़ा लाभकारी होता है। खांसी या जो क्षय रोग हो या अस्थमा हो, दमा हो, तो इसके कंद को, हल्दी को निकाल करके और खाएं। सीधा भी खाया जा सकता है, कंद को अदरक जैसा चबा सकते हैं, वह पीस कर सेवन कर सकते हैं। ये काली हल्दी से इसका पत्ता थोड़ा भिन्न है, बीच में काला लाइन खींचा हुआ है। बहुत लोगों के पास होगा और इसका उपयोग भी करते होंगे। कुछ लोग इसको गड़ा हुआ धन निकालने के लिए प्रयोग करते हैं, ऐसा मुझे बताया गया। लेकिन इसका ऐसा कुछ है नहीं कि हल्दी रख कर के आप गड़ा हुआ धन है उसको बाहर निकाल लें, या ऐसा होता है। क्योंकि एक तो जितना गड़ा धन था निकल गया, दूसरा गड़ा धन है नहीं। यदि किसी ने कहा कि गड़ा धन है तो खोदने पर पाया गया कि उसमें हड्डी है या राख है या अन्य प्रकार के और चीज़ें भरे हैं। तो ये तो बिल्कुल संभव नहीं है कि उसके लिए काली हल्दी काम करता हो, पर टीबी और दमा के लिए बहुत ही उपयोगी दवा है। इसमें घर में लगा सकते हैं और इसका कंटिन्यू सेवन कर सकते हैं। अस्थमा जिसको हो या लगातार खांसी से पीड़ित हो, तो इसको घर में लगा लें। हल्दी है इसलिए लगाना आसान है। इसे अलग अलग कहीं मिलता है या कोई नर्सरी में मिलता है तो नर्सरी से उठा लें। कुछ काली हल्दी ज़रूर बोलते हैं, लेकिन इसका जो पहचान है वो ये पत्ते में पूरा आखिरी तक काला एक लकीर खींचा हुआ है सभी पत्तियों में। कुछ में कुछ आधा खींचा रहता है, थोड़ा सा हरा इससे रहेगा। तो ये इसकी पहचान है काली हल्दी की। ये बहुत ही उपयोगी दवा है और हर एक व्यक्ति को, जो किसान हैं जिनके पास जगह है, इसको गमले में भी रखा जा सकता है। ज़्यादा इसको अधिक उगाना है तो इसको अलग अलग लगा सकते हैं और इसको व्यवसाय के लिए भी ठीक है। इसका व्यावसायिक कार्य में ये सब बेचा जा सकता है। यदि आप अधिक उत्पादन करते हैं तो आयुर्वेद जो दवा खरीदते हैं उनके पास बेच सकते हैं, वहाँ का भी ये काम करेगा। लेकिन वो जो विधि विधान तरीके से आप इसको दें किसी के नाम से, विशेषकर पीड़ित को, तो अलग बातें हैं। तो इसे पहचान लें और लगाएं, ज़्यादा बेहतर है। जितना ज़्यादा लगेगा उतना ज़्यादा ये सुरक्षित भी रहेगा और बढ़ेगा। तो सभी जगह इसकी उपलब्धता आसान हो जाएगा। जो बीमारियां हैं उसके रोकथाम के लिए भी रोकथाम भी आसान हो जाएगा।
इसे पहचानें और देखें मिलता है तो अवश्य एक उससे कांदा ले लें या ऐसा एक उसके पौधा ले लें और लगा दें, वो अपने आप फैल जाता है। तो ये रही काली हल्दी के बारे में उपयोगी जानकारी। अवश्य इसका उपयोग करें।